गाइस राधे राधे। आज हम लोग करेंगे अनबॉक्सिंग। देखिए हम आज बहुत 4-5 दिन पहले ही पार्सल मंगवाए थे। आज वो आ गया है, अभी गया है, तीनों के तीनों लेकर के आएगा। उसके बाद हम आप लोग को दिखाएंगे। वीडियो में बने रहिए, हम आप लोग को तुरंत दिखाएंगे। 3 चीज़ आया है कि क्या क्या आया है, आप लोग वेट कीजिए। हम तुरंत अभी आ रहा है दोनों लेकर के तीनों। तो 3 पार्सल लेने के लिए 3 लोग गए हैं। आप लोग देखते लगता है कि आ गया, तीनों के तीनों आ गए क्या जी? सब लेकर के ले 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 ले, जल्दी लेकर के आओ। अरे आ गया है, ये जो छोटा माल आ गया गया। इधर आओ इधर आओ इधर आओ। और आया है, अरे तीनों एक ही साथ आ गया है। अरे ये तो फ्लिपकार्ट तो अच्छा सर्विस दे रहा है भाई। सिंह होगा क्या है, 1 2 और ये 3। तो आगे कौन सा होगा पार्सल ओपनिंग? आगे सबसे छोटा। आगे सबसे छोटा नहीं, ये सबसे छोटा नहीं। आगे किसका होगा? आगे सबसे बड़ा। आगे सबसे बड़ा। आइए हम दिखाते हैं इसमें क्या है। इसमें क्या होगा अंदाज लगाइए आप लोग। कोई चीज आइए दिखाते हैं हम आपको गाइज, क्योंकि आ गया है मनाइज। रुक जाओ, अलसबर अलसबर। निकालिए गाइस, पहले फॉर्म निकालिए अच्छा से। रुक जा, पहले फॉर्म निकालिए। ये निकल गया, ये निकल गया। इसका लिखावट वाला नहीं है, बड़ा सेफ्टी। हम इसको इसीलिए मंगाए थे ना कि देखेंगे कि इसको कैसे पार्सल कर रहा है। तो पार्सल चेक करने के लिए हम इसको मंगवाए थे। अब देखिए पार्सल अच्छा पैकिंग किया है। अब दिखाएं, देखिए ये अमेजिंग, ये अभी उल्टा दिख रहा है। इसको सीधा कर रहे हैं ना तो कैमरा मैन इसमें आ रही थी, इसलिए इसको हम नहीं दिखाएंगे। आप लोग को सीधा करके ये आईना है। इसका आईना का क्वालिटी जो है ना, मटेरियल क्वालिटी, वो देख करके हम ऑर्डर किए थे। बहुत अच्छा और मतलब बहुत। इसको देखिए, ये वॉल में चिपकाने वाला है। यहाँ से चिपका दो, ऐसे चिपक जाएगा। ये हो गया लो। ये देखिए, ये तो हम मंगाए थे शायद मोबाइल का कवर वही है। इस टाइम जिस मोबाइल से शूट हो रहा है ना, उसका कवर नहीं था। बार बार गिर गिर करके मोबाइल हाथ से गिर करके 3 बार टूट गया है। तो सोचे कि भाई कैसा भी है, पुराना या नया, इतना दिन से नंगा घूम रहा है मोबाइल, तो उसको भी एक कवर ला दिया जाए। जिसके लिए ये आ गया। ये हल्दीराम का सबसे, पतंजलि का सबसे बेस्ट कवर है। किसका है? नहीं सैमसंग का है, पतंजलि का नहीं है। सैमसंग का है। ये देखिए, देखो पैकिंग हम लोग बहुत अच्छा से करते हैं। क्या बोलेगा ये देखिए, ये कवर है। इसका हमको लग रहा है ना कि ये प्लास्टिक सटा है। ये लौकता है, ये वाला दिखाइए। हाँ हमको दिख रहा है। इसका प्राइस, मोबाइल का नाम यह है, एप्पल कंपनी का मोबाइल है। फोन स्टाइल है। मेन तो ये है, मेन माल यही है जो है, इसी के लिए सब ऑर्डर हुआ था। आज फट जाएगा तो आप लोग को दिखा देंगे, अगर नहीं फटा तो कल दिखा देंगे, क्योंकि मेरे में इतना ताकत आजकल बच्चा नहीं है। ये वीडियो के बनाने के चक्कर में ये देखो इसका, अरे इसका तो दाम इतना लिख दिया कि सबका हार्ट अटैक आ जाएगा। ये देखो, दिखाओ तो दाम इसको, कैमरामैन दिख रहा है? अनबॉक्सिंग, इसको लाओ दिखाओ। ये है ग्रीन आरो का। हेलो हेलो चेक चेक, हेलो हेलो, वो है माइक नहीं, माइक।
इसको निकाल दीजिए। निकालने के बाद सबसे पहले इसमें क्या मिलेगा, ये देखो, इसके साथ ये डॉक्यूमेंट दिया है, कागज पत्र, खेत खलिहान का सब डॉक्यूमेंट आ गया है, रसीद मसीद। ये क्या है, अच्छा ये देखिए, ये इसका वारंटी कार्ड है शायद, होगा, ये सब है। इसमें क्या है ये देखते हैं, इसमें क्या है, बड़ा छोटी छोटी नमूना चीज दिया है। ओहो, ये दिया है, अगर वो लगाना है तो वो लगाओ। ये देखिए, अगर ये एक पार्ट ये है, इसका दूसरा पार्ट ये है, और इसका तीसरा पार्ट ये है। इसको मोबाइल से कनेक्ट कर दिया जाएगा, और ये जो वीडियो बनाने वाला होगा उसके बुलबुल के कपड़े में और एक बाबू के कपड़े में, दोनों का आवाज़ बहुत स्लो आता है। मेरा क्या है, मेरा तो चिल्ला करके भी बोल देंगे, चला जाएगा। दोनों के लिए इम्पोर्टेंट आया है, ये देखिए। और आप लोग बताइएगा इस कंपनी का कैसा है, हम भी बताएंगे आप लोग को। बंद करो है, और एक यहाँ कनेक्ट कर दिए है। अब आप लोग बताइएगा आवाज़ कैसा जा रहा है, नहीं जा रहा है। अब इसके हिसाब से बाद में पता चलेगा कि अगर आवाज़ अच्छा जाएगा। ये रिटर्निंग का दिया है कि नहीं दिया, इसका कवर किधर दिया है? पता नहीं, इसका तो फाड़ दिए। आवाज़ साफ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और आप लोग मेरे वीडियो में इतना देर बने रहने के लिए आप सभी को थैंक यू वेरी मच। और आप लोग प्लीज़ नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा कि इस माइक का आवाज़ आप लोग के पास जा रहा है तो कैसा जा रहा है, पहले वाला आवाज़ कैसा था और ये वाला आवाज़ कैसा है। अगर इसका आवाज़ अच्छा लगेगा तो इसको रखा जाएगा, नहीं तो पार्सल कर दो। बाय बाय। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करिए, बेल कीजिए और हर हर महादेव लिखिए, शेयर कीजिए। आप लोग ऐसे ही चैनल पर विजिट करते रहिए और हमको सपोर्ट करते रहिए। साथ में ये दोनों को टाइम मिले तो इसको भी थोड़ा थोड़ा। बाय बाय।